दिल थाम लो, ये लड़की आपका भाई अनजाने में सोना से भरा फैक्ट, कचरा फेंक देती पंकज है फैक्ट और इस 108। कचरा वाला चुरा कर रख लेता है और बोलता आज मेरा भाग्य चमक गया है। दोस्तों रुक जाओ, मैं इसे बेचकर बहुत लखपति हो जाएंगे। यह परेशान लड़की पैसा मांगती है। अब आगे आप एक सब्सक्राइब कर दीजिए। ये दोनों बेवकूफ लड़की अपने दोस्त को बुला लेती है मगर यह शातिर दोस्त इस कचरा वाला को बोलता है तुम मुझे जानते नहीं हो, जल्दी इस लड़की को पैसा देकर माफी मांग वरना छोड़ दो, हम इसे सबक सिखाते हैं, सब पैसा मुझे दे दो। दोस्तों यह दोनों लड़की इस कचरा वाला को और इसका शातिर दोस्त सोना फेंक कर पैसा ठग लेता है। जाने से पहले एक सब्सक्राइब कर दीजिए।